मुन्ना साइकिल से स्कूल जा रहा था। तभी मुन्ना की साइकिल एक रेड बुल में टकरा जाती है। गुस्से में लाल रेड बुल मुन्ने को बहुत मारता है। मुन्ना अपनी माँ को फोन लगाता है और रोते हुए सारी बात बताता है। मुन्ना की माँ वहाँ जल्दी जाती है और रेड बुल से भीड़ जाती है। रेड बुल ताकतवर होने के कारण मुन्ना की माँ को मार देता है। मुन्ना की माँ इस दुनिया से चली जाती है। बेचारा मुन्ना वहीं बैठकर रोने लगता है और रेड बुल से बदला लेने की कसम खाता है। अब मुन्ना रोज सुबह बहुत सारे फल खाता और बॉडी बनाने के लिए जिम में डंबल उठाता और 42 एकड़ की जमीन को अकेले ही जोत देता। कुछ दिन में मुन्ना का शरीर पत्थर से भी ज्यादा मजबूत बन जाता है। अब मुन्ना उसी रेड बुल से बदला लेने अखाड़े में जाता है। मुन्ना अपनी माँ का बदला लेने के लिए बेताब था। घंटी बजते ही मुकाबला शुरू होता है। काफी देर कुश्ती लड़ाई होने के बाद दोनों थक कर बैठ जाते हैं। तभी ऑडियंस बोली, अब इसका फैसला वोटिंग से किया जाएगा। मुन्ना को जिताने वाले लाइक और सब्सक्राइब करके कमेंट में मुन्ना लिखेंगे और रेड बुल को जिताने वाले